जानने के लिए पहले इसको कौन सा बटन, कौन सा है, इंस्पेक्शन बटन को प्रेस करो तो यहाँ पर ये सेटिंग दिखाएगा जो आपने कर रखी है। इसके अंदर हमने सेटिंग कर रखी है 10-10-1010। ठीक है, इस सेटिंग को चेंज कैसे किया जाए उसके लिए आप क्या करें, सबसे पहले इसके सेलों को बाहर निकालें। जब आप सेल बाहर निकाल देंगे तो स्क्रीन ब्लैंक हो गई है। अब आपने क्या करना है, मोड और टेम्परेचर डाउन वाले बटन को इकट्ठा दबाना है और टेम्परेचर डाउन और मोड को इकट्ठा दबाना है और अब इसके अंदर आपने सेल डालने हैं और इसको दबा के रखना है। अब आपके पास रिमोट में P2+1010 कुछ ऐसी रीडिंग आ जाएगी। अब आप इस रीडिंग को चेंज कर सकते हो। रीडिंग को चेंज करने के लिए आपको रिज़र्व बटन को प्रेस करना है। अभी आप देख रहे हैं जैसे 1010 का पहला अक्षर ब्लिंक कर रहा है, रिज़र्व करोगे दूसरा ब्लिंक करेगा। इसमें जो भी चेंजेस करनी है आप टेम्परेचर अप डाउन बटन से उसमें चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है, जो भी नंबर आपने बनाना है, जैसे अभी मैंने इसको पहले 0 था, इसको मैंने 1 बना दिया फिर। ठीक है, और फिर उसके बाद नेक्स्ट वाले में जो भी चेंजेस करनी है, एग्जाम्पल के लिए अभी ये फिर से रिज़र्व हो गया है। इसी प्रोसीजर को फिर से देखते हैं। सबसे पहले आप सेलों को निकाल दीजिए। जब सेल निकाल दिए तो सेल निकले रहने दीजिए। टेम्परेचर डाउन और मोड बटन को प्रेस करके रखिए। अब इस पर सेल डालिए। जब आप सेल डालेंगे तो यहाँ पर P2 के साथ में 1010 लिखा आ गया है। तो पहला 1 ब्लिंक कर रहा है तो इसका मतलब मैं इसको बदल सकता हूँ। इसकी जगह मान लीजिए मुझे 2 बनाना है तो मैं जो सिलेक्ट टाइमर का सिलेक्ट वाला बटन है उससे 1 को ये 2 बना सकता हूँ। ठीक है, 3 भी बना सकता हूँ। जो भी सेटिंग करनी मुझे उसके अकॉर्डिंगली बना सकता हूँ। तो एग्जांपल के लिए मुझे इसको 2 बनाना है तो ये 2 बन गया है। अब अगले वाले में चेंज क्या करना है, 2010 है ना, तो अगले वाले में करने के लिए मुझे रिजर्व दबाना पड़ेगा। तो अब अगला अक्षर ब्लिंक करने लग जाएगा। तो अगर जो भी मुझे चेंजेस करनी है टाइमर सेलेक्ट वाले बटन से मैं